क्या तुमने कभी सोचा कि जब हमें छींक आती है तो हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? हमारी आंखों का इस छींक के साथ क्या कनेक्शन है? तो देखो, पहले ये समझते हैं कि हमें छींक आती ही क्यों है। तो जब हमारे नाक में डस्ट या फिर परफ्यूम जैसे पार्टिकल्स जाते हैं तो फिर हमारे दिमाग को सिग्नल पहुंचता है। तो हमारा दिमाग कहता है कि इन पार्टिकल्स को बाहर निकालो, तो फिर हमें छींक आती है। अब जानते हैं कि छींक आने से हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं। तो देखो, हमारी आंखें इसलिए बंद हो जाती हैं कि कहीं वो गंदे पार्टिकल हमारी आंखों में न चले जाएं। हाँ, सामने वाले की आंखों में जाएं। हमारी आंखों में सवाल नहीं पैदा होता।